राम राम भाई सभी का कादयानी इलेक्ट्रॉनिक्स पे स्वागत है। तो भाई वॉशिंग मशीन का फुल स्टॉक आ गया है अपने पास। ये देख लो, करीब करीब मान लो 30 से 35 वॉशिंग मशीन है अपने पास अवेलेबल। तो भाई जिस भी भाई ने लेनी है वॉशिंग मशीन तो चैनल जो आप यूट्यूब पे देख रहे हो इसको सब्सक्राइब करके आ जाओ, वीडियो को लाइक करके होलसेल रेट में आपको वॉशिंग मशीन मिलेगी। तो अपना पता है भाई कादयानी इलेक्ट्रॉनिक्स रोहतक जींद रोड पे नियर जैन पब्लिक स्कूल। भाई इसके लिए पर आपको पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके आना पड़ेगा अगर इस पे देख रहे हो तो, और मेरे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लो, तभी मिलेगी होलसेल रेट पे। आ जाओ भाई, स्टॉक है अभी।